आइए जानते हैं 3 ऐसे पक्षी जो दिखने में मासूम हैं मगर अपने शिकार को तड़पा-तड़पा के मार के खा जाते हैं। नंबर 1 सीगल। सीगल एक ऐसा पक्षी है जो समुद्र किनारे पाया जाता है। यह अपने शिकार को डुबो-डुबो कर मारकर बाद में नोचकर खा जाता है। नंबर 2 ग्रेट व्हाइट फैल्कन। ये एक थैलीनुमा वाला पक्षी है जो मछलियों को अपनी चोंच में भरकर बाद में एक साथ निगल जाता है। ये छोटे पक्षियों को भी खा जाता है। नंबर 3 लॉगरहेड्स राइट बर्ड। ये एक मासूम से दिखने वाला पक्षी है मगर ये अपने शिकार को कांटों वाली झाड़ियों में तड़पा तड़पा कर मार कर खा जाता है।